आई एम डॉक्टर विजय भारत, एलर्जिस्ट, क्लिनिकल इम्यूनोलॉजिस्ट। अभी जैसे सर्दी जो होती रहती है, एलर्जी की सर्दी हो सकती है, तो हमेशा याद रखना है कि नाक को जो है, क्योंकि जो पोलन्स परागकण होते हैं वो काफ़ी लंबे से उड़ के आते हैं। वो अपने दरवाजे के थ्रू, खिड़की से भी, अपने घर में भी वो कॉर्नर्स में रहते हैं। दिन में जैसे धूप होती है तो वो सीलिंग की तरफ ऊपर चले जाते हैं, और बाद में जो है रात के टाइम में ठंडी की वजह से वो नीचे हमारे सांस हम जैसे लेते हैं ना, उसके लेवल पे आ जाते हैं। और इसलिए काफ़ी लोगों को मिडनाइट या सुबह सुबह ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो कभी भी अगर हमें ऐसा लगा कि कुछ हमारे नाक में इचिंग हो रही है, खुजली हो रही है या छींकें आ रही है, तो इमीडिएटली आप उसे नॉर्मल, इसमें ज़्यादा ज़ोर से भी नहीं है, इस तरह से थोड़ा सा बाहर निकालिए आप टिश्यू में या हैंडकरचिप में, लेकिन अंदर ऊपर नहीं खींचना चाहिए। और लॉन्ग टर्म के लिए अगर देखेंगे तो ये जो एलर्जेंस होते हैं या पोलन्स होते हैं, परागकण, उसकी प्रॉपर टेस्ट करके उसके ऊपर हमारी प्रतिकार शक्ति स्पेसिफिक एलर्जी ट्रीटमेंट के बाद हो सकती है।